मैं आपसे सिर्फ ये जानना चाह रहा हूँ कि जो पोस्टमार्टम क्यों नहीं कराया, क्योंकि उसमें पेरेंट की कंसेंट लगती है। मैं पेरेंट्स से मिला हूँ, पेरेंट्स कह रहे हैं कि वो उनको प्रशासन ने पूछा भी नहीं। कहाँ पे दिखाया है? मैं यहाँ पे नहीं, नागपुर में नहीं, मौत होने के बाद जो जिला प्रशासन है उसने पूछा भी नहीं। मौत कहाँ पर हुई? नागपुर में हुई, लेकिन आपको जो सस्पिशन जो लगातार एक के बाद एक मौतें हो रही थी और एक जिम्मेदार एसडीएम होने के नाते आप पूरे मामले को आप देख रहे थे, तो आपके मन में आया, प्रशासन के मन में आया कि इनका पोस्टमार्टम करा लिया जाए? You are trying to put words into my mouth which I will not utter. देखिए पहले आप कह रहे थे कि पहले आपने ये कहा कि आप इसलिए नहीं कराए क्योंकि कंसेंट नहीं मिली। जब मैंने कहा कि मैं एक ऐसा केस है हमारे पास जिसमें कंसेंट देने को वो तैयार थे, इसका क्या जवाब? पोस्टमार्टम में क्या निकल के आता है? व्हाट इज पोस्टमार्टम, आप बताइए ना। आप बताइए, मैं मुझे कुछ नहीं आता, आप बताइए। आप इस तरह से, मतलब एक तो मैं काम करने के लिए जा रहा हूँ, आप मुझे जबरदस्ती घेर रहे हैं, ये कोई तरीका होता है? आप मेरी बीच गाड़ी में खड़े हुए हैं। नहीं, बीच गाड़ी में बिल्कुल नहीं खड़ा हूँ मैं आपसे। क्लियर करिए, मुझे फील्ड पर जाना है, समझे? तो बस पोस्टमार्टम के लिए हमको आपको ये बात जाननी, बस क्या कि पोस्टमार्टम क्यों नहीं कराए गए? क्योंकि पोस्ट